जी हम लोग जा रहे हैं जी उस्ताद पप्पू की तरफ, जो इस वक्त दरियाए तरीमू पे बैठे हुए हैं बामुकाम दराजा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी पप्पू भाई, कुछ मछली वछली लगी आपको? तो कितने बजे लगती है जी यहाँ पे मछली? यहाँ सारी रात। अच्छा, चलें डोर लगा लें, फिर आप ज़रा अपनी वो दिखाएं मछली। बिस्मिल्लाह। आए जी ज़रा मछली दिखाएं आप। तो ये आपके साथ जो खेल रहे हैं ये जनाब उस्ताद असलम उर्फलब्बा साहब मुजांगे, बड़े मशहूर आदमी हैं। ये मेरे उस्ताद हैं जी। अच्छा, ये आपके उस्ताद हैं? उस्ताद जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी। क्या हाल है जनाब, ठीक हो? अल्लाह का बड़ा शुक्र है, तू ही सुनाओ। सर की मच्छी मुच्छी भी फड़ी जे कि नहीं? बड़ी मच्छी पड़ी है भाईजान, बहुत मच्छी पड़ी है। दिखाओ ज़रा आके। मच्छी दिखाने आता आ जाओ। माशाल्लाह जी, ਇਹਦੇ 3-3 4-4 किलो के दाने ने। वाह जी वाह जी, उस्ताद शकीर साहब अज मच्छी फड़ रहे हैं बेहतरीन। पट